الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولقد نصركم الله ببدر وأنتم أذلة فاتقوا الله لعلكم تشكرون قال النبي صلى الله عليه وسلم المرء مع من أحب إليه أو كما قال صلى الله عليه وسلم صدق الله وصدق رسوله النبي الكريم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد آج ستارہ رمضان مبارک 1442 کا دن ہے اور اللہ تعالیٰ نے اہل اسلام کی تاریخ کے اندر جو اہل اسلام کو فتوحات عطا فرمائی ان میں ایک عظیم فتح عظیم الشان فتح مبین ایک ایسی فتح جس کے اندر اللہ تعالیٰ نے اہل اسلام کی مدد کے لیے فرشتے اتارے وہ فتح اللہ تعالیٰ نے اہل اسلام کو غزوہ بدر کی فتح کی صورت میں عطا فرمائی غزوہ بدر ستارہ رمضان مبارک 2 ہجری کو پیش آیا غزوہ بدر جس سن میں پیش آیا اسی سن 2 ہجری کو اللہ تعالیٰ نے اہل اسلام پر روزوں کی فرضیت کا حکم نازل فرمایا واقعتاً صحابہ اکرام کا یہ بہت بڑا مجاہدہ تھا کہ پہلے سال ہی روزے فرض ہوئے اور اسی سال ہی اللہ تعالیٰ نے اہل اسلام کو جنگ کرنے کا حکم دے دیا اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَلَقَدْ نَصَرَكُمُ اللَّهُ بِبَدْرٍ وَأَنْتُمْ أَذِلَّةٌ کہ ہم نے بدر کے میدان میں تمہاری اس وقت مدد کی جب تم انتہائی کمزور تھے کس لیے تاکہ تم اللہ سے ڈرو اور تقوی اختیار کرو شاید کہ تم اس بات پر اس نعمت پر اللہ تعالیٰ کا شکر بھی ادا کرنے والے بن جاؤ اللہ تعالیٰ نے اہل اسلام کو جو عظیم یہ فتح عطا فرمائی اس غزوہ بدر کے اندر سب سے پہلی بات کہ غزوہ بدر کو بدر کیوں کہا جاتا ہے یہ ایک علاقے کا نام ہے جس میدان کے اندر جنگ ہوئی اس میدان کو بدر کا میدان کہا جاتا ہے کفار اور مشرکین مکہ کا بدر کے علاقے میں سالانہ میلہ لگتا تھا اور وہاں جس بندے کا یہ علاقہ تھا اس شخص کا نام بدر تھا اور اسی کے نام پر اس کے اس علاقے کا نام بدر منتخب ہوا چونکہ اس علاقے کے اندر اہل اسلام نے دشمنان اسلام کے ساتھ جنگ کی تو اللہ تعالیٰ نے فتح عطا فرمائی تو جس غزوہ کے اندر جس جنگ کے اندر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم خود شرکت کریں اس جنگ کو غزوہ کہا جاتا ہے اور جس کے اندر آپ صلی اللہ علیہ وسلم خود شرکت نہ کریں بلکہ آپ کا لشکر جنگ کے لیے جائے اس جنگ کو سیریا کہا جاتا ہے غزوہ بدر کیوں پیش آیا اس سے پہلے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو مشرکین مکہ کا قافلہ تجارت جایا کرتا تھا اس کو پکڑنے کے لیے ان سے مال حاصل کرنے کے لیے مال غنیمت کا حکم نازل ہونے کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کے اس لشکر کا پیچھا کرتے ہیں لیکن وہ لشکر مقام ذو العشیرہ سے آگے نکل جاتا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور اہل اسلام واپس لوٹتے ہیں لیکن جب اگلے سال 2 ہجری کو یہی مشرکین مکہ کا قافلہ تجارت شام کے علاقے سے مدینہ منورہ کی طرف گزر رہا ہوتا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے صحابہ اکرام کو لے کر مقام ذو العشیرہ کی طرف ایک بار پھر چڑھائی کرتے ہیں اس مال کو
हासिल करने के लिए। अल्लाह ताला ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले इस्लाम को ये हुक्म दिया था, फ़कुलू मिम्मा गनिमतुम हलालन तय्यिबा, कि तुम माल गनीमत हासिल करो कि ये तुम्हारे लिए हलाल माल है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा इकराम को फरमाया कि जो लश्कर हम साबका साल पकड़ने के लिए तिजारत का माल कुफार का लूटने के लिए जाने लगे थे, वो माल हमें हासिल नहीं हुआ। इस साल वो कुफार का लश्कर जो है वो मकाम ज़ुल-उशैरा से गुज़रेगा, तो हमने उनको शाम की तरफ से उनके उस काफ़िले को आते हुए पकड़ना है ताकि हम उनका माल हासिल करें और वो अपने तिजारत के रास्ते को बंद देकर हमारे साथ इस्लाम का मुआहदा कर लें और इस्लाम को कबूल कर लें। ग़ज़वा बदर क्यों पेश आया, इसका सबब क्या बना? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले इस्लाम चूँकि अब मदीना तय्यबा के अंदर ज़िंदगी बसर कर रहे थे और मुशरिकीन मक्का के साथ चंद मुआहदात भी हो चुके थे, एक आदमी है कुफार का अमर बिन हज़रमी, इसको आहले इस्लाम के एक फ़र्द ने कत्ल कर दिया, तो चूँकि आहले इस्लाम बहिफाजत मदीना तय्यबा पहुँच चुके थे, इस बात से भी मुशरिकीन मक्का को इंतहाई दुख और परेशानी थी कि ये मुसलमान अब वहाँ जाकर क्यों आबाद हो गए। जब मुसलमानों ने उनके एक शख्स अमर बिन हज़रमी को कत्ल कर दिया तो अब उनका जोश इंतकाम भड़कने लगा कि हम मुसलमानों से ज़रूर बदला लेंगे। अब वो मुसलमानों से बदला के लिए तैयार तो हो गए, मुसलमानों पर हमला करने के लिए ये मौका की तलाश में थे, लेकिन इनको मौका कोई बन नहीं पा रहा था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले इस्लाम ने जब इनके काफ़िले तिजारत को गिरफ्तार करने की लूटने की कोशिश की तो इनको पता चल गया कि अब मुसलमानों ने हमारा वहाँ पर मुहासरा करना है, तो इनका पहले ही चूँकि उस कत्ल की वजह से जोश की आग भड़क रही थी तो ये तैयार होकर अपने उस माले तिजारत के साथ निकल पड़े। जब मैदान बदर के अंदर मुशरिकीन मक्का ने पड़ाव किया तो मुशरिकीन मक्का की तादाद 1000 थी और इधर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने सहाबा इकराम को फरमा रहे हैं कि इस दफ़ा हम मुशरिकीन मक्का का जो काफ़िला तिजारत लेने के लिए जा रहे हैं, सिर्फ वहाँ तिजारत की माल की बात नहीं है, जंग भी हो सकती है, तो क्या आप सब इस जंग के लिए तैयार हो? तो सब के सब सहाबा इकराम ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जवाब दिया, लब्बैक या रसूल अल्लाह, हम सब के सब हाजिर हैं या रसूल अल्लाह, हम तो वो लोग हैं कि जिन्होंने तलवारों के साए के अंदर परवरिश पाई है और आपकी ज़ुबान से अगर हमारी तरफ पुकार आएगी, आपकी पुकार आपकी आवाज़ पूरी होने से पहले हम अपनी जान फिदा कर देंगे, आपका अगर हुक्म हो समंदर में छलांग लगा दो, हम आपका हुक्म पूरा होने से पहले पहले समंदर के अंदर छलांग लगा देंगे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर वाक़ियतन सहाबा इकराम हर लम्हा हमातन हर वक्त जान फिदा करने के लिए तैयार रहा करते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 12 रमज़ान मुबारक 2 हिजरी को अपने लश्कर के साथ रवानगी फरमाई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब बदर के मैदान में पहुँचे तो मुशरिकीन मक्का इंतहाई अहम और मजबूत मोर्चों पर पहले से किलाबंदी और पहले से उनको संभाल चुके थे। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहाँ पर पहुँचे, एक जगह पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पड़ाव किया तो वहाँ पर रेतला इलाका था, नरम इलाका था, तो जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा ने देखा, हज़रत हब्बाब बिन मुंज़र रज़ियल्लाहु तआला अन्हु
आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज करते हैं, या रसूल अल्लाह, क्या बदर के बारे में वही नाजिल होने वाली है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वही तो कोई नहीं नाजिल होने वाली। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबी अर्ज करते हैं, या रसूल अल्लाह, फिर आपने इस नरम जगह का इंतखाब क्यों फरमाया? लिहाजा मैं अर्ज करता हूँ कि हम ऐसी जगह पर पड़ाव करें जहाँ पर कुआं या पानी या चश्मा वगैरह मौजूद हो और वह जगह भी इंतहाई मजबूत हो। बहरहाल आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने सहाबी प्यारे हजरत हब्बाब की राय को पसंद फरमाया और अपने लश्कर को वहाँ से आगे लेकर निकले। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मजबूत जगह पर पड़ाव किया, लेकिन अल्लाह की मदद तो चूँकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ थी, तो अल्लाह ताला फरमाते हैं, वयुनज़्ज़िलु मिनस समाइ माअ लियुतहिरकुम बिही, कि याद करो उस दिन को जिस दिन हमने बारिश नाजिल फरमाई ताकि तुम उससे पाकी हासिल करो, ताकि तुम उससे फ़ायदा हासिल करो। बदर का मैदान चूँकि नरम और रेतला मैदान था, अल्लाह ताला ने सहाबा कराम की मदद के लिए बारिश नाजिल फरमा दी। अब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और कुफारे कुरैश के दरमियान जंग शुरू होती है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी अपने उस मैदान के अंदर तशरीफ़ फरमा होते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जमात सहाबा कराम की तरफ से जो बात तय हुई थी कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हम एक छप्पर के नीचे खैमे के अंदर बाहिफाजत रखेंगे। अब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने छप्पर के नीचे तशरीफ़ फरमा हो जाते हैं और सैयदना सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की ये ड्यूटी मुंतखब होती है कि आप नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पहरेदारी करेंगे। अब ये 16 रमज़ान मुबारक का दिन और 17 रमज़ान मुबारक की शब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपके सहाबा सब के सब बदर के मैदान में मौजूद हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अलावा सब के सब लोग आराम कर रहे हैं। एक वाहिद प्यारा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है जो सारी रात अल्लाह के सामने आंसू बहाता है कि या अल्लाह, अगर आज के दिन अहले इस्लाम को शिकस्त हो गई तो शायद दुनिया के अंदर इसके बाद तेरी इबादत करने वाला, तेरा नाम लेने वाला कोई बाकी ना रहेगा। अल्लाह ताला ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आहों भरी दर्द भरी दुआओं को सुना और कबूल फरमाया। सैयदना सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु देखते क्या हैं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुआ फरमाते हुए इस अंदाज में आंसू बहाते और गिड़ गिरा कर दुआ मांगते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुआ मांग रहे हैं, आपकी चादर मुबारक कंधों से गिर जाती हैं। सैयदना सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु आगे बढ़ के आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कंधों पर चादर मुबारक दे देते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब शदीद आंसू बहाते हैं, सैयदना सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रोना कहाँ बर्दाश्त होता है? चाहे रोना मोहब्बत के लिए था, वो मोहब्बत मोहम्मद प्यारे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने अल्लाह से थी और ये मोहब्बत सिद्दीक़ अकबर को अपने प्यारे नबी से थी। मेरा नबी तो अपने अल्लाह की मोहब्बत में रो रहा है, लेकिन सिद्दीक़ अकबर को ये बर्दाश्त नहीं कि मेरा प्यारा मोहम्मद मेरे सामने आंसू बहाए। सैयदना सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने हाथ जोड़कर अर्ज करते हैं, या रसूल अल्लाह, आप बस कर दीजिए, आपकी दुआ को अल्लाह ताला ज़रूर कबूल फरमाएंगे। मैं अल्लाह से ये उम्मीद रखता हूँ कि अल्लाह ताला आज के दिन हमारी ज़रूर मदद फरमाएंगे। 17 रमज़ान मुबारक का जुमातुल मुबारक का दिन परवान चढ़ता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और दुश्मनान इस्लाम के दरमियान जंग शुरू हो जाती है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा कराम जंग कर रहे कि अल्लाह ताला की तरफ से रहमत के फरिश्ते नाजिल होते हैं जो सहाबा कराम के साथ जंग करते हैं। सहाबा कराम फरमाते हैं कि हमने देखा
अभी हमारी तलवार का वार पूरा नहीं होता था कि दुश्मन की गर्दन पहले से गिर चुकी होती थी। ये हमारे साथ जंग करने वाले अल्लाह की रहमत के फरिश्ते थे। सहाबाए कराम और दुश्मनान इस्लाम के दरमियान जंग चल रही है। सहाबाए कराम दुश्मन की सफ़ों को चीरते जा रहे हैं कि देखते क्या है, दो नन्हे सहाबी जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ बज़िद इस जंग के अंदर शरीक हुए थे, वो हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ़ रज़ी अल्लाह तआला से पूछते हैं, ऐ चचा जान हमें बताओ कि अबू जहल कौन है। हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ़ रज़ी अल्लाह तआला रिवायत करते हैं कि मैं परेशान हुआ कि ये छोटे से बच्चे ये अबू जहल को क्या करेंगे, तो मैंने उनको देखा और बताया कि सामने जो तलवार चला रहा है यही अबू जहल है। तो दोनों बच्चों ने फौरन अबू जहल को पकड़ा, झपट कर उसको पकड़ कर वार किया और अबू जहल को वहीं ढेर कर दिया। अबू जहल बदबख्त के अभी सांस चल रहे थे कि हज़रत अब्दुल्ला बिन मसरूद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दुबले पतले और कमज़ोर सहाबी अबू जहल के ऊपर बैठ जाते हैं। आ अबू जहल बता, तू कहा करता था कि मेरे से बड़ा कोई नहीं है, मैं अज़ीज़ हूँ, करीम हूँ, ज़बरदस्त क़ुव्वत वाला हूँ, बता आज के दिन तुझे कौन बचाएगा। अबू जहल कहने लगा, मुझे इस बात का गम नहीं, तकब्बुर था ना। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं मेरी उम्मत का फिरौन देखना हो तो अबू जहल को देख लो, तकब्बुर था ना। कहने लगा कि देखो मुझे इस बात का गम नहीं कि तुम मुझे कत्ल कर रहे हो, मुझे इस बात का गम है कि मुझे इस बात का भी गम नहीं कि मेरी कौम मुझे कत्ल कर रही है, बल्कि मुझे इस बात का गम है कि चंद किसान के बेटों ने मुझे कत्ल कर दिया। क्यों? अंसार मदीना के जो लोग थे ये खेती बाड़ी का काम करते थे और जो मुहाजिरीन ये मुशरिकीन मक्का जो मक्का के लोग थे ये मदीना वालों को आर की नज़र से और इनको हकारत की नज़र से देखा करते थे कि ये लोग खेती बाड़ी करके अपना गुजारा करने वाले कमज़ोर लोग हैं। अल्लाह ताला ने इन्हीं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अंसार जानिसार सहाबा कराम को ये मकाम अता फरमाया कि आज वो उस बदबख्त सरदार के सीने पर बैठकर उसकी गर्दन उसका सर उसके तन से जुदा करते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस गज़वा के अंदर अल्लाह ताला ने इस जंग बंदी के बारे में आयत नाजिल फरमाई, قَدْ كَانَ لَكُمْ آيَةٌ فِي فِئَتَيْنِ الْتَقَتَا فِئَةٌ تُقَاتِلُ فِي سَبِيلِ اللَّهِ وَأُخْرَى كَافِرَةٌ يَرَوْنَهُمْ مِثْلَيْهِمْ رَأْيَ الْعَيْنِ कि एक तो वो लश्कर है जो अल्लाह की मोहब्बत में अल्लाह की फरमा बरदारी में और अल्लाह की इताअत में जंग कर रहा है और दूसरा लश्कर वो है जो अल्लाह के इनकार में और अल्लाह की दुश्मनी में जंग कर रहा है। अल्लाह ताला ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआओं को कबूल किया और अहले इस्लाम को जंगे बदर गज़वे बदर के अंदर फतह अता फरमाई। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने खैमे से निकलते हैं और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ुबान मुबारक पर यही अल्फाज हैं, सयुहज़मुल जम्उ व युवल्लूनद दुबुर, कि आज के दिन फतह हमारी होगी, दुश्मन पीठ फेर कर अनकरीब भाग जाएगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बार बार इस आयत का विर्द करते हुए अपने खैमे से निकलते हैं। ये तो आज के दिन था हमारा 17 रमज़ान मुबारक गज़वा बदर योमुल फुरकान योम बदर के हवाले से उन्वान, और 17 रमज़ान मुबारक सैयदा आयशा सिद्दीका रज़ी अल्लाह तआला अन्हा का योम वफ़ात है। इसके बारे में भी आप थोड़ा सा सुन लें कि सैयदा आयशा सिद्दीका रज़ी अल्लाह तआला अन्हा जिनका नाम आयशा जो सैयदना सिद्दीक अकबर रज़ी अल्लाह तआला अन्हो की साहबजादी है और इनकी वालदा का नाम उम्मे रोमान है। सैयदा आयशा सिद्दीका रज़ी अल्लाह तआला अन्हा वो खातून हैं जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तीसरे निकाह के अंदर आई, और सैयदा आयशा सिद्दीका रज़ी अल्लाह तआला अन्हा का अपना ये पहला निकाह था। इससे पहले
حضرت خدیجہ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ حضرت سودا کا نکاح ہو چکا تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنا تیسرا نکاح سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ فرماتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم میرے بستر پر ہوتے تھے تو اللہ کا قرآن نازل ہوتا تھا۔ واہ بستر عائشہ، تیری قسمت کے کیا کہنے۔ سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس میرے ساتھ نکاح سے پہلے اللہ کی طرف سے جبرین علیہ السلام میری تصویر لے کر آئے کہ یا رسول اللہ، آپ یہ تصویر دیکھیں، یہ عورت آپ کی بیوی بننے والی ہے۔ یہ روایت صحیح بخاری اور صحیح مسلم کے اندر موجود ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا زاد ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خواب کے اندر دیکھا کہ جبرائیل علیہ السلام آئے میرے پاس تصویر لے کر کہ یہ عورت آپ کی زوجہ محترمہ ہے، اور جب میں نے سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا چہرہ مبارک پہلی بار دیکھا تو مجھے اسی وقت یاد آ گیا یہ وہی تصویر تھی جو جبرائیل علیہ السلام میرے پاس لے کر آیا کرتے تھے۔ سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے چند خصوصیات بیان فرمائی، جو 10 خصوصیات سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اللہ تعالیٰ نے عطا فرمائی جو آپ کی باقی 10 ازواج کو حاصل نہ تھی۔ نمبر 1، سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ میرے بستر پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ لیٹے ہوئے قرآن نازل ہو جاتا تھا۔ کسی بھی زوجہ محترمہ کے ساتھ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر کبھی قرآن نازل نہیں ہوا، یہ سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خصوصیت تھی۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ میری یہ خصوصیت ہے کہ میرے جو والدین ہیں دونوں مہاجرین تھے، اور مہاجرین کے بارے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کی طرف سے بڑے فضائل بیان فرمائے۔ نمبر 3، کہ اللہ تعالیٰ نے میری برات، میری پاک دامنی کے بارے میں، میری عزت نفس کے بارے میں قرآن کریم کے اندر آیات نازل فرمائیں، یعنی میری پاک دامنی پر اللہ کا قرآن بھی گواہ بن کر اترا۔ اس کے بعد کہ اللہ تعالیٰ نے نکاح سے پہلے میری آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو تصویر دکھا دی تھی۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ نے فرماتی ہیں کہ کسی بھی زوجہ محترمہ کے ساتھ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک برتن کے اندر غسل نہیں فرماتے تھے، بلکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صرف میرے اس برتن کے اندر غسل فرمایا جس برتن میں بھی غسل فرماتی تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ حضرت عائشہ اپنی اگلی خصوصیت بیان کرتی ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم تہجد پڑھتے، گھر کے اندر نوافل ادا کرتے، اور میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے آرام کر رہی ہوتی، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا اللہ کی عبادت میں مشغول ہونا میرے آرام کی وجہ سے کبھی خلل نہیں ڈالتا تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنی خصوصیت بیان فرماتی ہیں کہ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا وصال مبارک ہوا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا سر مبارک میری گود میں تھا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے منہ مبارک، چہرہ مبارک کے اندر جو چیز پہلی مرتبہ، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیٹ کے اندر جو آخری چیز گئی، وہ بھی سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا لعاب مبارک تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنی خصوصیت بیان فرماتی ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا جس دن وصال ہوا اس دن باری بھی میری تھی، اس دن حجرہ بھی میرا تھا، اس دن گھر بھی میرا تھا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم میری ہی گود میں تھے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا مدفن اور آرام کی جگہ آج تک میرا ہی حجرہ بنا ہوا ہے۔ سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ عظیم خاتون ہیں جن کو یہ شرف حاصل ہے
कि इस्लाम के अंदर आने वाले औरतों के जो मसाइल हैं उनमें बहुत बड़ा ज़ख़ीरा सय्यदा आयशा सिद्दीका रज़ी अल्लाहु ताला अन्हा से मरवी है। कई सहाबा इकराम ने सय्यदा आयशा सिद्दीका रज़ी अल्लाहु ताला अन्हा से तालीमात हासिल की। चूँकि औरतों के मसाइल औरत ही बयान कर सकती थी, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये कुंवारी बीवी थी, ये भी इनको खसूसियत हासिल थी कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के निकाह के अंदर अकद के अंदर वाहिद आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा है जो कुंवारी आई, बाकी सारी अज़वाजे मुतहरात आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के निकाह के अंदर बेवा और मुतलका थी। जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिनसे निकाह किए वाहिद सय्यदा आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा है, जिनसे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुंवारी होने की हालत में निकाह फरमाया। अल्लाह से दुआ करते हैं अल्लाह ताला हम सब को इन तारीखी चीज़ों को, अपनी तारीख इस्लाम को याद रखने की और इनको याद करके इन पर अमल करने की, अपने घर बार बीवी बच्चों दोस्त अहबाब सब के अंदर बताने की, बुलाने की, सुनाने की तौफीक अता फरमाए। व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।